तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल आरसी गवर्नमेंट जॉब प्लॉट में। आज का नोटिफिकेशन बिहार विधान परिषद असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड के बारे में, जो आपको अभी ही आउट हुआ है। और आपको हम बता देते हैं इसका टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड आप कर सकते हैं, ठीक है। और थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाइएगा तो बता देते हैं आप कैसे डाउनलोड करिएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ से देख लीजिए आप, डाउनलोड टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड फरवरी 2019 न्यू, ठीक है। यहाँ से आप जाइए, देखिए बता देते हैं। इस लिंक पे आप क्लिक करिएगा तो आपका ये एडमिट कार्ड लिंक एक डाउनलोड कब होगा ये देख लीजिए। 28/7/2021 को आप अपना एडमिट कार्ड यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये भी लिंक एक्टिव नहीं हुआ है अभी, तुरंत ही इसका डेट आया है कि ये 28/7/2021 को आपका लिंक एक्टिव कर दिया जाएगा। आप अपना एडमिट कार्ड जाके डाउनलोड कर सकते हैं। बिहार विधान परिषद असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड। ओके दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, और चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।